अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है और उसे खांसी हो रही है तो उसे प्रेगनेंसी में कौन सी खांसी की सिरप दी जाती है दोस्तों, ये चूज करना लोगों के लिए बहुत बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए दो तरीके की खांसी की सिरप लेकर आया हूँ। पहली आपके लिए आयुर्वेदिक, दूसरी आपके लिए एलोपैथिक। अगर हम आयुर्वेदिक की बात करें तो उसमें सबसे पहले आपके पास आ जाती है यहाँ पर डाबर कंपनी की हनी टच सिरप दोस्तों। उसके बाद आपके यहाँ पर हिमालय कंपनी की कॉफलेट एसएफ सिरप। देन आपके पास आती है यहाँ पर कॉफकेल सिरप। उसके बाद आती है झंडू की तरफ से कप सिरप। अगर मैं बात करूं एलोपैथिक सिरप्स के बारे में दोस्तों, सबसे पहले आपके यहाँ पर आती है एम्ब्रोडिल टी सिरप। उसके बाद ग्रिलेंटस डीएक्स सिरप। उसके बाद बेनाड्रिल सिरप। उसके बाद आती है यहाँ पर विस्कोडाइल सिरप दोस्तों। ये वो सिरप है जिनको आप प्रेगनेंसी के दौरान कंज्यूम कर सकते हो। इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इन्हें लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें।